take your name, then and then only you have to answer. You got my point? So be ready, be prepared for tomorrow's CCT questions. The questions which I am going to ask and share you is totally application type questions. First of all, you have to solve. Though the MCQ answers will be available, but first you have to solve it. Then and then only you have to correct the appropriate answer. So tomorrow I am going to take the CCT period morning 8:15. I hope all will join, and the same link will be there. So 34 students already here, so you know the link, and the same link will be there tomorrow 8:15. Before 8:15 you have to join it. Now I'm going to present you about the multiplication. Yes, I'm sharing you. I can't see you. Please do not interrupt in between. I will take your name and then only you have to answer my questions. Yes. Now here is another sheet. Do it mentally. You have seen this. I already shared you long back how to write this. Now here is the box multiplication also. Already question and answers is already provided to you. Yes. Have you got this sheet? Have you got this sheet? Yes or no? Yes. But here answers are already provided you. Yes, your answers are already provided you, so that I'm not showing you, I'm giving you the new questions. Okay, I'm showing you the another one. Yes, now please listen carefully. Now you have to calculate the currency. Two questions I am giving you. Calculate the currency. I have 500 rupees note. I have 500 rupees note. I have 7 500 rupees note. Now you write. I have 7 500 rupees note. Sir, can you repeat? I am repeating 3 times. I already put in the chat box. I have 7 500 rupees note. Now I am writing here 3 200 rupees notes. If you listen carefully, if you are watching the message, definitely you will get the answer. I have 7 500 rupees note, 3 200 rupees note, and 1100 rupees note. 1100 rupees notes. 1100 rupees notes. 550 rupees notes. 320 rupees notes. 9 10 rupees note. 1 coin of 5 rupees. Now please calculate the answer. As I guide you earlier two period, how to calculate the currency, how to write the denominations, 7 500 rupees notes, 3 200 rupees notes, 1100 rupees notes, 550 rupees notes, 320 rupees notes, 9 10 rupees notes,
and only one coin of 5 rupees. सर हमें वन वन ही लिखना है क्या सिर्फ? सर प्लस करना है सर, योर माइक इज म्यूट सर, प्लस करना है सर, योर माइक इज म्यूट सर, योर माइक इज म्यूट. हाँ यस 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 माय माइक इज म्यूट. यस यस Yes, Siddhi, I'm telling you, these are the notes given to you. Now you have to calculate the money. How many money do you have? The plus karna hai. That I will not tell you. I am also solving this one. How many rupees do you have? Please count properly. Whether you have to add, subtract, multiply, that I don't know. I taught you earlier period too. Parth Patankar, one 5 rupees coin also there. Parth Patankar, one 5 rupees coin also there. You are near to the answer. Sir, plus करना है क्या? करना है. सिद्धि, लास्ट टाइम मैंने जो फोटोग्राफ्स आपको भेजे थे वो व्हाट्सएप में आपने देखे बेटा वो? यस आप अपनी सर, नोटबुक देखिए. दिखाओ, आपने लिखा है कि वो मुझे दिखाओ पहले. मैं आपकी नोटबुक देखना चाहता हूँ. बताओ, आपकी नोटबुक दिखाओ. पीछे टर्न करो. बहुत पास में आ गए. पीछे पीछे जो मैंने कहा. हाँ, ये मैंने दिया था ना आपको, याद आया कि आपको 4265 लिखा है आपने. कैसे लिखा आपने? ये जो आपको नोट्स दिए थे, कितने नोट्स थे उसका मल्टीप्लिकेशन किया, फिर सारा एडिशन किया. आपने लिखा है सिद्धि? लिखा है कि नहीं लिखा है आपने? लिखा है. हाँ, मनीष मीना चैतन्य रॉन्ग है. संप्रीति रॉन्ग है. एक बच्चे का सही आया है. आपको मैंने इस तरह का काम घर पे प्रैक्टिस करने के लिए दिया था. दिस इज अ रियल लाइफ सिचुएशन. एज आई टोल्ड यू, यू टेक योर मदर्स पर्स, फादर्स वॉलेट, फाइंड द मनी इनसाइड एंड काउंट इट. ये मैंने काम आपको दिया था, फिर भी बच्चों ने अभी तक ये किया नहीं होए. आप किया तो आपको आंसर जरूर आएगा.
जानवी वाल्मीकि का भी आंसर रॉन्ग है, सोहम का भी रॉन्ग है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यू आर नियर टू द आंसर। हाँ बिल्कुल लिखा है दिव्यांका ने, तो बिल्कुल लिखा है, लेकिन आंसर नहीं बताया ना बेटा। दो बच्चों के आंसर सही आए हैं, डेसिमल पॉइंट नहीं आता है शांभवी। अभी तक दो बच्चों के आंसर सही आए, मैंने नाम नहीं बताया, तीन बच्चों के आंसर सही आए हैं, चार बच्चों के आ गए। आयन रानी दो दो आंसर लिखता है, सही कौन सा है गलत कौन सा है कैसे समझूंगा मैं? आयन ऐसे दो दो आंसर लिखना चाहिए, आप कैलकुलेट करो। अमृता दिखा रही थी नोटबुक मुझे, जब तक ये क्वेश्चन रियल लाइफ में नहीं आएगा तो आप मनी कैसे काउंट करोगे? हाँ अमृता अच्छे से मैं देख रहा हूँ, वेट करो। हाँ बिल्कुल सही है, और आंसर नीचे वाला, नीचे का वाला बेटा एक एक नंबर अच्छे से लिखा नहीं आपका फाइनल आंसर। यस योर आंसर इज राइट अमृता, नोटबुक बंद करो, एक्सलेंट, बंद करो नोटबुक, वेरी गुड, ओके वेरी गुड। पांच बच्चों का आंसर सही आया है, मैं दिव्यांका का देख रहा हूँ। दिव्यांका बेटा यू रोट द आंसर इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लिकेशन, बट हाउ यू विल कैलकुलेट, हाउ यू विल फाइंड द फाइनल आंसर? दिव्यांका उसका फाइनल आंसर कितने पैसे आपके पास वो निकालो। और कौन नोटबुक दिखा रहा है? दिखाओ आप, डिस्प्ले करो, मैं पिनअप करके देख लेता हूँ। किसी को नोटबुक दिखानी तो आप दिखा सकते है, मैं उन्नति की नोटबुक देख रहा हूँ। ओके उन्नति ऊपर करो, मुझे फाइनल आंसर देखना है, ऊपर ऊपर नोटबुक को ऊपर ले लो। हाँ और गलत है आपका एडिशन, गलत है, नंबर अच्छे से नहीं लिखती उन्नति, थोड़े नंबर को सुंदर सुंदर तरीके से लिखो। किसी को दिखाना है नोटबुक तो दिखा सकते हैं। सर मैंने चार्टबुक में लिखा है बेटा। मानसी आपका आवाज बहुत धीमे आता है, आपने आंसर लिखा है तो देखिए, मैंने चैट बॉक्स में क्वेश्चन दिया है, कौन से नोट्स कितने हैं, ये आना ही चाहिए। सर मैंने आंसर लिख दिया चैट बॉक्स में, मैंने करेक्ट आंसर बोला है, सिर्फ नाम नहीं लिया, नहीं तो बच्चे क्या करते वही मेधांश का देख रहा हूँ। मेधांश दिस इज नॉट द वे टू राइट द आंसर, मैंने जो मेथड सिखाई उसी से तरह से लिखना है मेधांश। मेदांश मैंने ऐसा सिखाया नहीं। मैं अभी किसका अविरल का देख रहा हूँ, अविरल कुछ नहीं दिखाई दे रहा है मुझे। अविरल नोटबुक सीधा करो, आप अपने तरह से उल्टा पुल्टा करते हो नोटबुक को, नोटबुक उल्टी है। अविरल अविरल जो मैं बात कर रहा हूँ नोटबुक अपने उल्टा पकड़े मुझे कैसे दिखाई देगा? हाँ अर्णव गोडसे का मैं देख रहा हूँ, आप पास में लाओ थोड़ा सा ऊपर करो, बिल्कुल सही अर्णव गोडसे, बंद कर दो सर अवनी। हाँ अविरल का देख रहा हूँ, अविरल योर आंसर इज करेक्ट, बंद कर दो सर अंशुमन। मैं देख रहा हूँ अवनी पाटिल का देख रहा हूँ मैं, अवनी पाटिल योर आंसर इज करेक्ट, बंद कर दो। अभी कौन दिखा रहा है? अंशुमन का देख रहा हूँ मैं, अंशुमन नीचे करो नोटबुक, गलत है बेटा आपका आंसर, अंशुमन आपका आंसर गलत है। और कौन दिखा रहा है? अवनी पाटिल का देख रहा हूँ मैं, अवनी पाटिल बंद करो, करेक्ट है आपका आंसर। और कौन दिखाना चाहेगा? हर्षिता उबाले दिखा रही शायद, हर्षिता आपका स्कूल यूनिफॉर्म कहाँ भाग गया? Yes. Where is your school uniform? Sir, आप थोड़े नेटवर्क में आके बोलेंगे आप पता नहीं चलते। आपका यूनिफॉर्म कहाँ है? स्कूल यूनिफॉर्म। सर मेरा यूनिफॉर्म मतलब मैं अपने ग्रैंड मदर के घर पे आई हूँ और मैंने लाया नहीं, मतलब लाया है पर वो अभी बैग में लेकिन रेगुलरली जब आप कहीं जाते भी हो तो आपके ड्रेस लेके जाते हो,
तो आपको टी शर्ट साथ में लेके जाना चाहिए. यू कैन वेयर इट एनी टाइम एंड दैट इज कम्फर्टेबल टू यू. ओके डियर चिल्ड्रन, नाउ आई एम शोइंग यू द आंसर हियर इन द चैट बॉक्स, प्लीज सी इट. 500 के नोट, अभी मैं आंसर बता रहा हूँ, प्लीज ध्यान दो. 500 के नोट से आपके पास, तो वो आपको इस तरह से लिखना चाहिए. जस्ट वन मिनट, मैं थोड़ा सा बात करता हूँ स्कूल. Yes. So I was writing the answer. मैं आपको किस तरह से लिखना ये मैं सिखा रहा हूँ. देख लो, पहले पहले आपको नोट्स लिखना है, फिर मल्टीप्लाइड बाय हाउ मेनी नोट्स ये आपको लिखना है, फिर उसके सामने ये आंसर. अभी कोई भी टाइप नहीं करेगा, मैं बता रहा हूँ अभी. फिर मैंने कहा कि 100 रुपीज के नोट से आपके पास वो 11 है, तो वो कितने आएंगे, तो यू हैव टू डू क्विक. That is the 1100. देखो मैंने तीन लिखे, प्लीज ध्यान दो चैट बॉक्स पे. फिर 50 रुपीज के नोट है और वो मेरे पास 5 नोट है, दैट इज 250. उसके बाद 20 रुपीज के नोट है, वो मेरे पास 3 है, दैट इज द 60. अब ध्यान दो चैट बॉक्स में, प्लीज 10 रुपीज के नोट है और वो है मेरे पास 9, दैट विल बी द 90 रुपीज. और लास्ट में मेरे पास 5 रुपीज का सिर्फ और सिर्फ एक कॉइन है, दैट मींस आई हैव ओनली 5 रुपीज. ये आपको ऐसे लिखना है. फिर जो लास्ट में आंसर लिखते हैं ना, 3500 600 1100, ये बिल्कुल प्रॉपर वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड बिल्कुल जगह पे लिखना है, देन यू विल गेट द करेक्ट आंसर. द करेक्ट आंसर इज 5605. जिसने भी 5605 लिखा, देयर आंसर इज करेक्ट. समझ में आ गया, अभी बोल सकते हो. समझ में आ गया आंसर, आंसर समझ में आ गया प्रणेश रेड्डी? हाँ आप दिखा रहे हो, मैंने आपको ऑलरेडी आंसर दे दिया. अभी और एक क्वेश्चन ले लेते, एक क्वेश्चन ले ले, एक क्वेश्चन ले लू. यस सर, आपने जब टोटल करने के लिए कहा था, मैंने टोटल किया और मेरा टोटल वाला आंसर 5635 आया है. नहीं वो गलत है, 5605 आएगा, चेक करो. सर मेरा 5605 आया है. जिसका भी 5605 आया वो करेक्ट आंसर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. आपने नंबर आगे पीछे लिखा होगा, नंबर को सही तरह से लिखना है. अभी मैं एक क्वेश्चन और दे रहा हूँ, प्लीज प्रैक्टिस करो. मानसी प्लीज लिसन केयरफुली, प्लीज लिसन केयरफुली. आई एम जस्ट प्रेजेंटिंग ऑल्सो सो दैट आपको कंफ्यूजन नहीं होगा. अब मैं प्रेजेंट भी कर रहा हूं. आ रहा है क्या?
प्रेजेंटेशन आ रहा है? यस सर। यस सर। ओके। यस सर। हाँ तो देखो ना, फिर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, दिखाई दे रहा है आपको ये जैम बोर्ड दिखाई दे रहा है क्या? यस सर। यस सर। यस सर। अब मैं एक मिनट, ये डस्टर कहाँ है तो बड़ा कर रहा हूँ। आई होप इट इज विजिबल नाउ। अब मैं आपको, ये थोड़ा सा हैंडराइटिंग खराब आ जाता है, आपको ये 2000 रुपीज की नोट दिखाई दे रही है आपको? यस यस सर। 2000 रुपीज के आपके पास सिर्फ दो नोट है, आप इसका आंसर फाइंड आउट करोगे। फिर आता है आपको 500 रुपीज का नोट, 500 रुपीज का आपके पास नोट है सिक्स। फिर आपके पास, आपके घर में जनरली जो नोट्स होते हैं वही मैं दे रहा हूँ। 200 रुपीज का नोट से आपके घर में कितने? 200 रुपीज के नोट 7 है। फिर 100 रुपीज के नोट्स दे रहा हूँ मैं, थर्टीन दे रहा हूँ मैं। फिफ्टी रुपीज का नोट दे रहा हूँ मैं आपको, 50 रुपीज का नोट दे रहा हूँ मैं 15। थोड़ा सा डिफिकल्ट दे दूंगा ना, कौन कौन करता है पता चलेगा। 20 रुपीज के नोट से मेरे पास 11। चलो बाकी दिखाई नहीं देगा, मैं इसलिए इसको स्टॉप कर रहा हूँ। और 5 रुपीज के कॉइन्स लेता हूँ मैं अभी। ओके, लास्ट में मैं 5 रुपीज का कॉइन्स ले रहा हूँ, या 5 रुपीज के कॉइन नोट भी बोल सकते हैं, उसको मैं ले लूंगा 7। आप इसको सॉल्व करेंगे। ओके सर। अब कोई बोलेगा नहीं, चुपचाप अपना आंसर जो है चैट बॉक्स में डालेगा। ये करेंसी के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना आना ही चाहिए, क्योंकि आपको इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मैं भी सॉल्व कर रहा हूं आपके साथ में। चलो फोन जल्दी करता है, देखता हूं मैं अभी। I have done my answer, so I request you all. Oh, मेरा presentation कहाँ गया? कहाँ गया मेरा presentation? Okay. I hope it is visible. Yes, sir. Okay, thank you. Yes, sir. मुझे लगा मेरे से बंद हो गया क्या? संप्रीति को हंसी आ रही है, क्या हुआ संप्रीति? सर का गलत हो गया इसीलिए? संप्रीति बोलो बोलो, मैं बोलने के लिए चांस दे रहा हूँ। चलो सॉल्व करो, सॉल्व करो, ये आपको आना चाहिए ना। सिद्धि को भी हंसी आ रही है, सिद्धि वाघमारे को। मेदांश कह रहे आपका आंसर गलत है।
सर आपने चैतन्य का आंसर गलत है। आविरल का आया कि नहीं आया? I am solving. Okay, you are solving. Okay, no problem. ये अवनी पाटिल मुझे दिखा रही है, मैं पिनअप कर रहा हूँ अवनी को। बेटा हिलो मत ज्यादा। हाँ सर सिद्धि थोड़ा सा गलत है, अवनी गलत है। मैं सिद्धि वाघमारे का देख रहा हूँ। ओके गलत है, आपने नंबर सीधे नहीं लिखे सिद्धि वाघमारे, नंबर कैसे लिखना है आपने फिर वही गलती की। मैं बार बार वही बता रहा हूँ कि नंबर एक के नीचे एक होने चाहिए। यूनिट प्लेस कहाँ होता है, वंस कहाँ होता है, टेंस कहाँ होता है, आप कहीं पे भी लिख देते हैं। उन्नति का देख रहा हूँ मैं, उन्नति ले लो सामने। ओके नीचे वाला आंसर, उन्नति थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, आप फिर से चेक करो, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। यू आर नियर टू द आंसर, होता है। अब कल्याणी का चेक कर रहा हूं मैं, कल्याणी का आंसर इधर उधर कहाँ भाग रहा है, आंसर कहाँ आना चाहिए, नंबर सही नहीं लिखे कल्याणी ने। और कौन दिखा रहा है, कल्याणी रॉन्ग है, फिर से सॉल्व करो। अवनी पाटिल गुड, अवनी पाटिल योर आंसर इज करेक्ट, बंद करो अवनी पाटिल, योर आंसर इज करेक्ट। बाकी बाकी को आने दो। अरुणा का अमृता पांच पड़े, वेरी गुड अमृता, सिद्धि अमृता योर आंसर इज करेक्ट, सिद्धि वाघमारे योर आंसर इज करेक्ट, लेकिन आपके नंबर लिखने का तरीका गलत है। सिद्धि वाघमारे नंबर एक के नीचे एक होना चाहिए। अवनी पाटिल मैंने देख लिया बेटा, अवनी मैंने देख लिया, अवनी मैंने देख लिया, नाउ यू स्टॉप। अब मैं प्रेजेंटेशन स्टॉप कर रहा हूँ ताकि मैं सबका नोटबुक देख सकूं। कौन कौन, प्रणेश रेड्डी का देख रहा हूँ मैं, ऊपर करो प्रणेश रेड्डी, मुझे आंसर नहीं दिखाई दे रहा है, ऊपर करो। और ओके नंबर्स तो लिखे लेकिन उसका टोटल कहाँ है? सर आई कांट फाइंड वेयर इज माय मिस्टेक। ओके ओके नो प्रॉब्लम, यस प्रणेश रेड्डी उसका एडिशन उसके नीचे ही करना है, बहुत कम जगह पे किया आपने। यस वेरी गुड वैष्णवी, योर आंसर इज राइट। उसके बाद मंथन का देख रहा हूँ मैं, मंथन मंथन कंप्लीटली रॉन्ग, मंथन फिर से सॉल्व करो, मंथन अमोड का फिर से सॉल्व करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, गलत आने दो, आने दो गलत, आप कोशिश करो फिर से। और कोई दिखाना चाहता है? क्वेश्चन करो, रफ में ब्लड उठो। उन्नति को टेंशन आ रहा है, गलत आ रहा है उसका आंसर। आविरल का तो आया नहीं आंसर अभी तक। ये मैंने कहां से क्वेश्चन लिखा था वो गायब हो गया क्या, मैंने जो लिखा था? चलो सर फिर से लिखना है? नहीं नहीं लिखना नहीं, जो दिखाना चाहता है वो दिखा सकता है, वो चला गया। यस वी आनंद योर आंसर इज राइट। और कोई नोटबुक? जेनित दिखा रहा है, जेनित यस, जेनित तू उल्टा नोटबुक पकड़ता, मैं कैसे पढ़ू उसे? जेनित अपने नोटबुक की उल्टी पकड़ी, मुझे सारे नंबर ऐसे मुझे उल्टा खड़ा रहना पड़ेगा। हाँ ऊपर करो, ऊपर करो थोड़ा सा। ओके बहुत ब्लर दिख रहा है आपका, कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा ऊपर करो, आंसर आंसर देखने दो मुझे। ओके होता है होता है, चलो आंसर रीड करके बताओ, मुझे नंबर नहीं दिख रहे। जेनित फाइनल आंसर रीड करो, बहुत हिलाता है।
आंसर बोलो सिर्फ। देखो आंसर बोलो ना, मैं सुन रहा हूं। ठीक है संजय का देख रहा हूँ, ये भी उल्टा पकड़ता है। देखो मुझे कैसे रीड करूंगा मैं, आप उल्टा पकड़ते हो तो। हाँ नाउ यू आर राइट। अभी मुझे वो पास मिला हो थोड़े कैमरा के, और पास मिला हो डीके संजय। 3,705 यस जेनिथ योर आंसर इज राइट एंड ईके संजय योर आंसर इज राइट, वेरी गुड। अब मैं यस वी आनंद का देख रहा हूँ, वेरी लाइट सर यू रिटर्न बट योर आंसर इज राइट। यस विशाख योर आंसर इज राइट। मैदांश खैरे बता रहा है, यस मैदांश योर पहला वाला आंसर ये सही है। मैदांश खैरे ये पहला आंसर है, सही है। थैंक यू सर। ओके चलो मैं अभी इसका फाइन। जनित ये कुछ गलत लिखा है आपने, क्या टाइप किया मुझे नहीं पता। ओके नाउ आई एम गिविंग द आंसर्स, दिस इज द आंसर्स। मुझे नहीं पता आप क्या कह रहे हो, बट आई एम गिविंग द आंसर। उन्नति उन्नति आप ध्यान दो मैं क्या आंसर दे रहा हूं अभी। 2,000 रुपीज के, करो सॉल्व करो। 2,000 रुपीज के कितने नोट थे उन्नति बताओ। हाँ सर बोला। यस नाउ 2,000 रुपीज के 2 नोट थे तो 4,000। आप मुझे बताओ 500 रुपीज के कितने नोट थे, कम बताओ। 6 नोट थे तो कितना आंसर आ जाएगा, 3,000 आ जाएगा। यस आप 200 रुपीज के कितने नोट थे, सेवन थे तो कितने पैसे आ जाएंगे, 1,400 आ जाएगा। यस वेरी गुड। ₹1,440 100 रुपीज के कितने नोट थे, 100 रुपीज के थर्टी कितने नोट थे, 13 नोट थे, थर्टी 1,350। 50 रुपीज वन हंड्रेड के कितने थर्टी नोट थर्टी थे, फिफ्टी 300 रुपीज रुपीज के कितने नोट थे, फिफ्टी 15। सो इट विल बी 750 750 और 20 रुपीज के कितने नोट थे, 11 इलेवन इलेवन नोट थे, तो उसके आंसर कितना आ जाएगा, 220। टू हंड्रेड ट्वेंटी ट्वेंटी और 5 रुपीज के कॉइन्स कितने थे, सेवन सेवन
वेरी गुड मंथन, मैंने देख लिया बेटा, देख लिया, वेरी गुड मंथन, मंथन इज डूइंग नाइस। चलो अभी एक लास्ट क्वेश्चन लेता हूँ और जो 5 मिनट में करेगा उसी का चेक करूंगा, बाकी बच्चे क्लास छोड़ सकते हैं बाद में, ठीक है? रेडी सर? यस सर। ये तीनों भी पजल सब चैट बॉक्स में लिख दोगे? मैंने लिखा है, मैंने लिखा है। मैं तो क्या मेधांश आपको दिखाई नहीं दे रहा है? नो सर। सर कैन आई शो द सेकंड सम? अभी मैं बता रहा हूँ, आप जल्दी से करो। कौन कौन कर रहा है मैं देखता हूँ। ये डिस्प्ले हो रहा है क्या आपको? यस यस सर। हाँ यस सर। कोई भी बीच में नहीं, देखो आप बीच में नहीं बोलोगे, बस आंसर बताओगे मुझे, बीच में नहीं बोलना, चैट बॉक्स में आंसर लिखना। चलो 2000 रुपीज। हमेशा बिग नंबर की जो नोट होती है वो हमेशा कहाँ पे करना है आपको? सबसे ऊपर लिखना है। सर ये लिखना है। अब सर सर नहीं चाहिए मुझे। 2000 रुपीज की आपके पास 3 नोट है। पीयूष तू भी करेगा एक क्वेश्चन। 500 ये लिखना है। कौन पूछ रहा है? मैंने सारे इंस्ट्रक्शन दे दिया, आप ध्यान से सुनते नहीं हो। 500 रुपीज के आपके पास 8 नोट है। 200 रुपीज के आपके पास 9, फिर से मैं बता रहा हूं, 9 नोट से। 100 रुपीज के आपके पास 30 नोट से। 50 रुपीज के आपके पास 18 नोट से। लेट मी सी हु इज स्मार्ट इन द क्लास। जिसको मैं करेक्ट आंसर बोलूंगा वो क्लास छोड़ सकता है। 20 रुपीज के आपके पास 7 नोट है। 10 रुपीज के आपके पास 22 नोट्स है। चलो आपका इसका कितना आंसर आता है आप बताएंगे, मैं भी कर रहा हूं आपके साथ साथ। मैं भी कर रहा हूं आपके साथ साथ। मैं हैंडराइटिंग के बारे में बताना चाहूंगा। 2000 के 3 नोट है, 500 के 8 नोट है, 200 रुपीज के 9 नोट है, 100 रुपीज के 13 नोट है, 50 रुपीज के 18 नोट है, 20 रुपीज के 7 नोट है, 10 रुपीज के 22 नोट है। कौन जल्दी कर रहा है मैं देख रहा हूं अभी। मैं भी करता हूं, इसका आंसर आता है जल्दी, मैं देख रहा हूं। मेरा हो गया।
क्वेश्चन को जल्दी लिखो, सुंदर लिखो, एक के नीचे एक नंबर लिखो, वंस प्लेस, टेंस प्लेस, हंड्रेड प्लेस, थाउजेंड प्लेस, नंबर रीडेबल होने चाहिए। कौन है फास्ट करने वाला, मैं देख रहा हूं अभी। जानवी वाल्मीकि का रॉन्ग है, जानवी वाल्मीकि का रॉन्ग है, बहुत जल्दी में बता दिया आपने। डोंट बी हरी, टेक योर टाइम, आज आपके घर में मम्मी पापा के पास जितने भी पैसे हैं, यस कल्याणी आई लाइक योर आंसर, एक्सलेंट कल्याणी, वेरी गुड कल्याणी एंड मंथन अमोडकर, यू आर डूइंग वंडरफुल जॉब, आप बहुत अच्छे कर रहे हो मैथ, कल्याणी एंड मंथन अमोडकर। आई वॉज एक्सपेक्टिंग द आंसर्स फ्रॉम अविरल जोशी, उन्नति, वैष्णवी, ई के संजय, विशाखानंद, अमृता, अर्णव खराड़े, अर्णव गोडसे, शांभवी। कुछ गलत भी आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, यू आर नियर टू द आंसर्स, नो प्रॉब्लम। आयान रानी कैमरा बंद कर दो बेटा, मैं देख रहा हूं आपको, है ना, आप सॉल्व नहीं कर रहे हो, बैठे हो चुपचाप। आयान रानी बात करो। हाँ अमृता बोलो। सर मैं सॉल्व कर रहा हूँ। सर मैंने अभी लिख रहा है, मैं अभी तो लिख रही थी। हाँ अमृता लिखो। सर हो गया। हो गया तो टाइप करो आंसर, क्या आंसर आया आपका। यस विशाखानंद, वेरी गुड। पार्थ पाटनकर, समथिंग इज रॉन्ग। मैं चैट बॉक्स में देख रहा था, एनी हाउ मैं अभी प्रेजेंटेशन स्टॉप कर रहा हूँ, बाकी रिकॉर्डिंग आपके पास मिल जाएगी तब आप देख लेना। अब आप नोटबुक डिस्प्ले करो। यस वी आनंद, मैं देख रहा हूँ नोटबुक। यस एक्सलेंट, योर आंसर इज राइट। देन सिद्धि वाघमारे का देख रहा हूँ मैं, वेरी गुड सिद्धि, यस यू आर डूइंग वेरी गुड। वैष्णवी ढोरे का देख रहा हूँ, वैष्णवी ढोरे कहाँ है आपका आंसर, नहीं ये तो पुराना दिखा रही बेटा, आंसर कहाँ है, 8960 रॉन्ग है बेटा ये, वो आप देखो 2000 के, 2000 के थ्री नोट होंगे तो 600 नहीं आता वैष्णवी, यू चेक, वेरी स्मॉल मिस्टेक। अमृता पाचपड़े, मैं आपकी नोटबुक देख रहा हूँ, आपका आंसर गलत है अमृता, आप फिर से सॉल्व करो, अमृता का गलत है। कल्याणी का देख रहा हूँ, कल्याणी वेरी गुड एक्सलेंट, लेकिन आप नंबर को थोड़े से अच्छे अच्छे से लिखो। यस गौरी, मैं गौरी का देख रहा हूँ, गौरी हिलाना मत बेटा ज्यादा, ऊपर करो, गलत है बेटा, 1500 दिख रहा है, गलत है, 1500 नहीं आता है, 15000 नहीं आता है। गौरी का देखा, जैनित का देख रहा हूँ, हाँ जैनित का देख रहा हूँ, पास मिलाओ थोड़ा सा, मुझे नंबर नहीं दिख रहा है, 14360 करेक्ट है, जैनित का सही है। अवनी का देख रहा हूँ, अवनी, अवनी 200 नहीं आता है, 200 आता है। अवनी आपका गलत है, और कौन, जैनित का करेक्ट आ गया, और कौन दिखा रहा है, अर्णव गोड से दिखा रहा है क्या, अवनी मैंने देख लिया गलत है बेटा। ईके संजय का देख रहा हूं मैं, ईके संजय योर आंसर इज करेक्ट, वेरी गुड, जिसका आंसर सही आ गया दे कैन लीव द क्लास नाउ, मैं आपको एक वर्कशीट भेज दूंगा आपको सॉल्व करने के लिए। संप्रीति ने आज कोई नोटबुक नहीं दिखाई, संप्रीति ने कोई नोटबुक नहीं दिखाई मुझे, सर सिद्धि ने आपको नोटबुक दिखाई थी मैंने, हाँ दिखाई थी, सिद्धि वाघमारे ने दिखाई थी। बाय सर, आप सही काम करते हो तुरंत। आविरल जोशी बहुत स्लो हो गया, आविरल प्रोजेक्ट क्या है,
प्रोजेक्ट मैंने दिया है, आप देख लीजिए उसमें आपके घर में जो भी खाने पीने के पैकेट्स आते हैं, स्पेशली द बिस्किट पैकेट्स, बारे में आपको काम करना है, आप देख लीजिए उसमें बिस्किट पैकेट्स पे जो कंटेंट प्राइस लिखी होती है, कौन से एनर्जी होती है, उसकी कीमत क्या होती है, कितना ग्राम होता है। चलो okay, now I'm stopping the presentation and recording to